मुझे नहीं पता था, वो मेरे बैग में हाथ डाल रहा था। अकेले ट्रेन से जाना था, स्लीपर बुक किया। रात हो गई, मैं सो गई। अचानक आंख खुली, एक आदमी मेरे बैग में हाथ डाल रहा था। मैंने चिल्लाना शुरू किया, पूरा कोच जाग गया। लोगों ने उसे पकड़ा। अगले स्टेशन पे पुलिस आई। लड़कियों, ट्रेन में अकेले जाओ तो बैक चेन से बांधो, साइड लोअर बर्थ लो, 182 सेव करो बेस्ट, रेलवे पुलिस।